हेलो फ्रेंड, दिस इज योगी योगराज दुबे और मैं आज आप लोगों के साथ फिर कुछ दिनों बाद से वीडियो नहीं डाला था, तो फिर एक नई वीडियो लेके आया हूँ आप लोगों के सामने। और आप लोगों को बताता हूँ कि अगर आप रेल बुकिंग करते हैं, रेल में मतलब टिकट बुक कर रहे हैं, तो कैसे बुक करें और कैसे जाने के कंफर्म टिकट कैसे मिलते हैं। देखिए, तो सबसे पहले आप अगर IRCTC का ये ऐप डाउनलोड किए हैं, IRCTC का जो मेन ऐप है उसको अगर आप डाउनलोड किए हैं तो इससे आपका काम हो जाएगा IRCTC रेल कनेक्ट से। लेकिन अगर इससे काम हो जाएगा और अगर ना हो, इसमें जो कंफर्म टिकट नहीं दिखाता कि कंफर्म टिकट वाला भी इसमें दिखाया, यहाँ पे दिखाता है कितनी सीटें हैं। लेकिन अगर आपको प्रीमियम सुविधा लेनी है तो यहाँ पे कंफर्म टिकट में क्लिक करके ले सकते हैं। जैसे IRCTC रेल कनेक्ट का ये जो ऐप है, इसको हम टच करके ओपन कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे अगर प्लान माई जर्नी करते हैं तो आप यहाँ पे कहाँ से आप जा रहे हैं फ्रॉम डालना पड़ेगा और जहाँ के लिए जा रहे हैं वहाँ पे ये आपको डालना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे डालने के बाद आप यहाँ पे डालते हैं हम सतना टू पुणे। यहाँ पे डेट के हिसाब से आप सेलेक्ट कर लेते हैं ट्रेन, तो यहाँ पे आपको दिखाती रहती है कौन सी ट्रेन किस दिन जा रही है। क्योंकि यहाँ पे सीट वगैरह देखनी है, कुछ और देखना है, तो यहाँ पे आपको पर्सनल क्लिक करना पड़ेगा कि यहाँ पे फिर उसके बाद कितने स्लीपर है, कितनी बुकिंग है, क्या है, ये सब यहाँ पे ऐसे दिखाता है। तो आप इसको देख सकते हो, कितना किराया है ये देख सकते हैं, कितनी सीट अवेलेबल है ये देख सकते हैं। यहाँ पे दिखाता है कितनी वेटिंग है। सीट का पर्सनल नहीं दिखाता। अगर आप जनरल में हैं, उसके बाद तत्काल देखना चाहें तो यहाँ से प्रीमियम तत्काल जो भी चाहें आप यहाँ से देख सकते हैं कि किस प्रकार की बुकिंग आपको देखनी है। जैसे यहाँ पे स्लीपर में प्रीमियम तत्काल की यहाँ भी कोई अवेलेबल नहीं है किसी चीज़ की, यहाँ पे ये दिखा रहा है। लेकिन मान लीजिए यहाँ पे एक प्रीमियम सुविधा भी दी गई है। जैसे यहाँ पे सबसे नीचे स्क्रॉल करते हुए आइए और यहाँ पे देखिए कंफर्म टिकट जो नीचे लिखा हुआ है। कंफर्म टिकट में ये ग्रीन कलर से लिखा है। यहाँ पे हम जैसे टच करते हैं तो कंफर्म टिकट नाम से एक न्यू ऐप ओपन होता है, जिसमें ये अगर कहीं जाना है तो इसकी प्रीमियम सर्विस है। यहाँ पे आप टच करके देखिए सतना डला हुआ है, नासिक रोड डला हुआ है। उसके बाद आप यहाँ पे डेट देख सकते हैं किस डेट का चाहिए। जैसे कल के चाहिए, मैं टुमारो करता हूँ, सर्च ट्रेन करना है। उसके बाद यहाँ पे ट्रेन चेक करने के लिए यहाँ पे दिखा देता है हर ट्रेन के लिए कि इसमें कितनी अवेलेबल है। ऐसा पोर्टल खुलता है और विथ जो किराया लगना है, जितना फेयर चार्ज लगना है हमको, वो दिखाते रहता है। हर स्लीपर तत्काल में हर चीज़ में कितनी बुकिंग है, कितना मतलब चार्ज लग रहा है, कितना बच रहा है, मतलब कितनी सीट अवेलेबल है, ये सब दिखाता है। जैसे यहाँ पे देखिए 305 रुपये लग रहे हैं यहाँ पे तत्काल के टिकट के लिए, लेकिन नो अवेलेबल, कोई अवेलेबल नहीं है। यहाँ पे बहुत अच्छा पैनल शो करता है, जिससे आप कितनी वेटिंग है दिखाता है। और अगर सीट होती है तो वो भी दिखा देता है कि कितनी सीट है। जैसे मैं अभी किसी की सीट के बारे में थोड़ा सा पता करने की कोशिश करता हूँ, तो मैं 22 तारीख के लिए देखता हूँ। तो 22 तारीख के लिए किसमें कितनी सीट है ये यहाँ पे देखता हूँ। अभी तो सब वेटिंग जा रही है। तो थोड़ा सा इसके लिए मैं तत्काल में देखने की कोशिश करता हूँ कि तत्काल में है या नहीं है। तो तत्काल वाला तो आज अभी 20 तारीख के लिए देखता हूँ है क्या। तत्काल में भी यहाँ पे किसी में अवेलेबल नहीं है, शो कर रहा है कि नहीं है। लेकिन पैनल बहुत अच्छा होता है, इसमें कंफर्म टिकट मिलती है। कंफर्म अगर नहीं होता सीट तो यहाँ से टिकट नहीं कटता। यहाँ पे सब कंफर्म टिकट ही मिलती हैं। देखिए यहाँ पे जैसे वेटिंग वाली टिकट यहाँ से नहीं होती, जो कंफर्म होती है वही वाली टिकट यहाँ से बुक होती है। यहाँ से आप देख सकते हैं किसमें कितनी सीट है। जैसे यहाँ पे सेकंड स्लीपर में देखिए यहाँ पे कितना चार्ज लगना है, कितने % चांस है कंफर्म होने के, ये सब यहाँ पे दिखाता है। स्लीपर का देखिए, AC टायर का देखिए, ये यहाँ पे दिखाता रहता है पैनल में। तो मैं आप लोगों को क्या कहना चाहता हूँ कि प्रीमियम जो सुविधा है ये यहाँ पे उपलब्ध है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे फ्लाइट बुकिंग के लिए भी है, PNR स्टेटस देखने के लिए, रनिंग स्टेटस देखने के लिए, सीट अवेलेबिलिटी देखने के लिए, अल्टरनेट ट्रेन प्लस ट्रेन देखने के लिए, बस बुक आप इससे कर सकते हैं। और उसके बाद बुक APSRTC आंध्र प्रदेश की बस, सिटी बस भी बुक कर सकते हैं वहाँ, प्रदेश बस। ट्रेन का शेड्यूल भी यहाँ पे देख सकते हैं। इसमें और कई सारी प्रीमियम सुविधाएं आपको यहाँ पे मिलती हैं। तो मैं लोगों को यही बोलूँगा कि अगर आप यहाँ पे करना चाहते हैं, मतलब IRCTC से कि पर्सनल मोबाइल से टिकट बुक करना चाहते हैं, तो आप IRCTC के साथ ही ये प्रीमियम वाली इसके ऐप को डाउनलोड ज़रूर करें। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आप लोगों
आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमारे चैनल में नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें। थैंक यू फ्रेंड्स।